तालीमी अदारों के अंदर भी गाड़ी चोरी और मोटरसाइकिल चोरी की वारदातें थमने का नाम नहीं ले रही। गुजरात के थाना सिविल लाइन के इलाका सर्विस मोड़ पर वाक़ स्वीडिश कॉलेज के अंदर से एक तालिब इल्म जो कि यहाँ पर 9th क्लास का पेपर देने आया था, उसकी मोटरसाइकिल जो है नामालूम चोर ले उड़े हैं। शाहिद अफजाल की मोटरसाइकिल चोरी का अंदराज मुकदमा के लिए दरख्वास्त दे दी गई है, मगर ताहाल उसका मुकदमा दर्ज ना हो सका है।